देखिए फ्रेंड्स, मेरा मिट्ठू जो है वो बॉर्नवीटा वाला दूध पीता है और इतना पसंद है इसको कि बस खत्म होते के साथ पूरा एकदम मांगता, और जितना भी चम्मच में है ना, सारा दूध एकदम अच्छे से एकदम पूरा क्लीन करके एकदम पी जाता है। देखिए कैसे कितना मन तन से उसको पी रहा है। कितना इसको बॉर्नवीटा वाला दूध पसंद है। 10 चम्मच तो पी गया।